हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आप सभी दोस्तों का मेरे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। तो जी हाँ दोस्तों, आप जो देख रहे हैं प्रेजेंट टाइम में ये वाल हमारी खड़ी हो रही है। 8 इंच स्पेस है, यानी कि एक सरिये और दूसरे सरिये के बीच की जो दूरी है 8 इंच आप जानते होंगे। अगर आप साइट इंजीनियर के तौर पे काम कर रहे हैं तो आपको इंच को सेंटीमीटर में, एमएम में कन्वर्ट करने आना चाहिए, और उसके बाद से फीट, मीटर, ये सारे चीज़ें मेजरमेंट की जो चीज़ें होती हैं आपको अच्छी तरीके से आनी चाहिए। और साथ ही साथ मिक्स रेशियो एम 7.5, एम 10, एम 15, एम 20, ये सारी चीज़ों के बारे में जानकारी होनी चाहिए। कि अगर गांव देहात में जो होता, देसी भाषा में अगर हम बोलें तो जो पीसीसी का इस्तेमाल होता है उसमें जो मिक्स प्रोपोर्शन लिया जाता है, कितने बाई कितने का मसाला लगता है, उसको इस तरीके से बोलते हैं। और सिंपल उस तरीके से देखें तो एम 10 का रेशियो बोला जाता है, चाहे एम 15 का रेशियो बोला जाता है। तो उस तरीके से आप देख सकते हैं, ठीक ना। उस तरीके से आपका नॉलेज होना चाहिए। और एक एमक्यू में कितने मसाले लगते हैं, यानी कि कितना कंक्रीट लगता है और कितना सैंड लगता है, कितना उसके बाद से कितना सीमेंट लगता है, ये सारी चीज़ों का नॉलेज आपके पास होना चाहिए साइट पे, क्योंकि ये ज़रूरी चीज़ें हैं। आपको मैं दिखा दूँ, ये जो है पाइप जो बिछा हुआ है, ये वेब पुल का पाइप है। और ये पाइप जो बिछा हुआ है, ये देख सकते हैं आप यहाँ पे कि ये जो सामने आपको दिख रहा होगा, ये पीसीसी के ऊपर फर्स्ट जाली है। और देखिए, एक सरिये और दूसरे सरिये के बीच की दूरी 8 इंच रखा गया है। और यहाँ पे आप कुछ चीज़ को दिख रहा होगा कि एक मेन बार और एक दूसरा डिस्ट्रीब्यूशन बार है। जो नीचे होता है उसकी जो डायमीटर होती है उस सरिये की मोटाई ज़्यादा ली जाती है, और जो ऊपर रहता है, ठीक ना, डिस्ट्रीब्यूशन बार के तौर पे उसकी जो मोटाई होती है क्या होती है, कम होती है। तो 1 वे स्लैब और 2 वे स्लैब में आप इस चीज़ को आप सर्च करके देख सकते हैं, या फिर नेक्स्ट वीडियो में हम आपको बताएंगे 1 वे स्लैब और 2 वे स्लैब में मेन बार और डिस्ट्रीब्यूशन बार को किस तरीके से रखा जाता है, जो लेंथ होता है किस में मेन बार दिया जाता है और किस पे डिस्ट्रीब्यूशन बार दिया जाता है। इन सारी चीज़ों का जानकारी आपके पास होनी चाहिए। तो आइए नेक्स्ट वीडियो में फिर आपसे मिलते हैं। और अगर आपको किसी क्वेरी है तो आप पूछ सकते हैं हमसे। तो थैंक यू फॉर वाचिंग दिस वीडियो। थैंक यू।